वो साउंड अब बिल्कुल भी रिमूव हो गया है। तो फ्रेंड्स चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं बाइक के रिलेटेड। ये है मेरे पास देखिए यामाहा कंपनी का R15 वर्जन 4 न्यू मॉडल BS6 Fi वाली वेरिएंट बाइक है। और इस बाइक का देखिए इंजन से काफ़ी ज़्यादा हरहराहट का काफ़ी ज़्यादा साउंड आ रहा है। अगर किलोमीटर का बात कर ले, शायद आपको डिस्प्ले पे दिख रहा होगा 14,000, यहाँ पे देखिए 14,273 किलोमीटर बाइक चला हुआ। आप यहाँ बिल्कुल डिस्प्ले पे दिख रहा है, ऑडियो पे किलोमीटर प्रॉपर चेकअप हो जाता है। यहाँ पे 14,273 किलोमीटर बाइक चला हुआ है। और इस बाइक को अभी हम आपको स्टार्ट करके थोड़ा इंजन का साउंड सुना रहे हैं। इससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए अब हम बाइक को आपको स्टार्ट करके थोड़ा इंजन का साउंड सुना रहे हैं। यहाँ से देखिए जो बाइक स्टार्ट हो गया और इंजन से देखिए कितना घरघराहट का साउंड आ रहा है। देख लीजिए कि बाइक के इंजन से किस तरह से झरझराहट का साउंड आ रहा है। और ये बाइक चला हुआ कितना है, तो 14,000 किलोमीटर चला हुआ बाइक है, यानी कि 14,273 किलोमीटर चला है। 14,000 किलोमीटर बाइक का इंजन का साउंड बिल्कुल बेकार हो गया। मुझे लग रहा है इस बाइक का जो टाइमिंग चेन का जो एडजस्टर लगा था, टेंशनर लगा, वो टेंशनर फेल कर गया है। इसीलिए इंजन का, जिसको हम लोग टाइमिंग चेन एडजस्टर बोलते हैं, फेल कर गया। क्या हुआ वो तो मुझे इसको ओपन करने के बाद ही पता चलेगा। तो चलिए फटाफट से इस एरिया को हम ओपन करते हैं, उसके बाद हम टेंशनर को ओपन करेंगे। उसके बाद ही आप लोगों को बदलेंगे टेंशनर फेल करने से साउंड आया, हेड में टैपट का साउंड आ गया, वो तो टेंशनर ओपन करने के बाद ही पता चलेगा। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे जो भी फाइबर लगा था, फाइबर को ओपन कर लिया। इस फाइबर को फुल्ली हमने ओपन नहीं किया, क्योंकि मुझे इसका ओपन करने का आवश्यकता नहीं पड़ा। यहाँ पे एक अलग से पार्ट बाय पार्ट इसका फाइबर ओपन हो जाता है। यहाँ वाले एरिया में जो भी फाइबर लगा था इसको हम आसानी से ओपन कर लें। और देखिए यहाँ पे यही है टाइमिंग चेन का एडजस्टर, जिसको हम लोग टेंशनर बोलते हैं। यही वो टेंशनर लगा है जो ब्लॉक में लगा है। टाइमिंग चेन को टाइट करके इसका काम में रखना है। टाइमिंग चेन जैसे जैसे ढीला होता है ऑटोमेटिक टाइमिंग चेन टाइट होते रहता है। बट यहाँ पे देखिए लगा, इसके पीछे में एक रबर लगा है एडजस्टर के पीछे में। इस रबर को यहाँ से हम बाहर निकाल लेंगे। जन अभी रबर लगा था जो इसके पीछे में लगा था इस हॉल के पास, इसको रबर को हम बाहर निकाल, इसको हम साइड में रख लेते हैं। अब इस तरह का हमने एक स्पोक का जुगाड़ बना रखे है भाई, क्योंकि जुगाड़ से बहुत काम हो जाता है। बिहार है तो जुगाड़ पे चलता ही है। वैसे भी कहावत में बिहार जुगाड़ से ही चलता है। तो मेरा जो वर्कशॉप है बिहार के मधुबनी जिला में खजौली प्रखंड में है। आप लोग हमारे वर्कशॉप पे आना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वर्कशॉप का लिंक मिल जाएगा। आप अपॉइंटमेंट लेकर के ही हमारे वर्कशॉप पे आइएगा, कहीं दूर से आ रहे तो चलिए इस एडजस्टर को क्या करेंगे, इस जुगाड़ वाले जो पेचकस है इसको हम इसके अंदर डाल देते हैं, टेंशनर के अंदर। इसको यहाँ से देखिए रन कर रहे हैं। देखिए जितना आप इसको एडजस्ट करके छोड़ देते हैं ऑटोमेटिक एडजस्ट रह जाता है उतना ही, यानी कि ऑटोमेटिक ये काम नहीं कर रहा है। तो अभी मैं क्या करूँगा, इस बाइक को थोड़ा स्टार्ट करके आगे पीछे इसको देखते हैं करके क्या होता है, साउंड में डिफरेंट मिलता है या नहीं। देखिए यहाँ से इसको एडजस्ट किए, साउंड बिल्कुल रिमूव हो गया। देखिए बिल्कुल साउंड नहीं आ रहा है। थोड़ा माइक से आपको हम साउंड सुना रहे हैं। कि बाइक का 100% टेंशनर ही खराब है, न कि टाइपिड वगैरह में साउंड बिल्कुल नहीं है। नहीं टाइमिंग साउंड आ गया था, और टेंशनर फेल करने से टाइमिंग चेन में साउंड आ गया था, कैम चेन में। तो अभी क्या करेंगे, हम इस टेंशनर को रिप्लेस कर देंगे। फिर से प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को अपने दोस्त फ्रेंड्स लोग के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। हम क्या करेंगे, फटाफट से इस टेंशनर को खोल करके बाहर निकाल लेते हैं। देखिए इस बोल्ट को हमने ओपन कर लिया, ये हमारा टेंशनर जो है खुल करके बाहर आ गया। अब यहाँ पे देखिए वही वो टेंशनर है जिसके लेकर इंजन से काफ़ी ज़्यादा घरघराहट का साउंड आ रहा था, इंजन से झरझर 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 का साउंड आ रहा था। क्योंकि देखिए इसको अभी हम फुल टाइट यहाँ से कर देते हो, ऑटोमेटिक इस तरह से बाहर जाना चाहिए। बट देखिए बाहर किए तो अभी इसका जो फ्रंट वाला पिन है बाहर निकल रहा है। इसको देखिए टाइट करेंगे, देखिए टाइट कर दिए तो छोटा हो गया। बट इसको थोड़ा ढीला करके छोड़ देते तो ऑटोमेटिक ये बाहर हो जाना चाहिए। इसके लेकर ये जो स्प्रिंग है देख रहे हैं, यह स्प्रिंग इसका टूट चुका है। यही वो स्प्रिंग है जो ऑटोमेटिक इसको मूव करता है। और ये स्प्रिंग जो है टूट गया है। इसके प्रॉब्लम से क्या होता है, टाइमिंग चेन जो है ऑटोमेटिक टाइट नहीं हो रहा था। इसके लेकर इंजन से काफ़ी ज़्यादा झरझराहट का साउंड आ रहा था। अगर आपको इंजन में ऐसा साउंड आए तो आपको बाइक को ज़्यादा ड्राइव बिल्कुल नहीं करना है। तुरंत ऑटोमेटिक जो अंदर चला जाए फिर टाइमिंग चेन ढीला हो जाएगा। और क्या बाइक ड्राइव करते हो टाइमिंग जब आउट हो जाएगा, यानी कि टाइमिंग आउट हो जाए तो हेड में जहाँ पे वाल्व लगा रहता है वाल्व बैंड हो जाएगा, फिर वाल्व टूट जाएगा, हो सकता है पिस्टन भी टूट जाएगा। तो उसके बाद आपको
इंजन का काम करवाना पड़ेगा। तो ऐसा अगर आप लोगों को साउंड आ रहा है इंजन से, तो आप तुरंत किसी भी नज़दीकी मैकेनिक संपर्क कीजिए, या नहीं तो नियर बाय सर्विस सेंटर से आप संपर्क कर सकते हैं। ये है इसका ब्रांड न्यू टेंशनर, आप यहाँ पे लिखा हुआ भी देख रहे हैं, असेंबल कैम चैन। ये इसका टेंशनर है। अगर इसका पार्ट नंबर का बात करें तो ऊपर में आपको पार्ट नंबर दिख रहा होगा, आप चाहे तो पार्ट नंबर का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बट अगर प्राइस का बात कर लें तो सबसे ज़्यादा महंगा प्राइस है इस एक छोटा सा टेंशनर का। देखो TVS स्पोर्ट का देखिए तो 200-250 में मिल रहा है। यहाँ तक पल्सर 220 का बात कर ले 150-200 में 220 का मिल जाता है। बट R15 वर्जन 3 है या वर्जन 4 है या R15M है, इन सभी में ये सेम ही टेंशनर फिट हो जाएगा, जिसका प्राइस है 1343 रुपये। आप यहाँ पे लाइव प्रूफ देख रहे हैं, 1343 रुपये एक छोटे से टेंशनर का प्राइस है। चलिए इसको हम फटाफट से ओपन कर लेते हैं। और ये Yamaha का जेन्युइन पार्ट है, यही वो बिल्कुल छोटा सा टेंशनर है। और ये किस तरह से मूव करता है वो भी आपको दिखलाएंगे। देखिए पिन को हम यहाँ से बाहर निकलेंगे, ऑटोमेटिक बाहर निकल जाए। देखिए ऑटोमेटिक बाहर निकल गया। अब यहाँ देखिए इसको हम टाइट कर देते हैं यहाँ से। देखिए इसको टाइट कर देंगे यहाँ से, टाइट करके छोड़ रहे हैं। देखिए ऑटोमेटिक बाहर निकल रहा है, यानी इसी देखिए ऑटोमेटिक बाहर निकल रहा है। जैसे जैसे टाइमिंग चेन ढीला होता है वैसे वैसे ये ऑटोमेटिक बाहर निकल। जब इसका एडजस्टिंग लास्ट कर जाता है तब इंजन से थोड़ा थोड़ा टाइमिंग चेन का साउंड आता है, उस टाइम टाइमिंग चेन रिप्लेस करना पड़ता है। चलिए फटाफट से हम टाइमिंग चेन टेंशनर को सेटिंग कर लेते हैं। उसके बाद आप लोगों को बाइक को स्टार्ट करके आपको साउंड सुनाएंगे, क्योंकि पहले साउंड झरझराहट का आ रहा था, उसके बाद साउंड रिमूव हुआ या नहीं, क्योंकि टेंशनर को हम सेटिंग कर लिए हैं। और यहाँ पे जो रबर लगा था बिल्कुल छोटा सा रबर अभी भी ओपन है। टेंशनर को सेटिंग करने के बाद यहाँ से आपको एक बार क्या करना है, तो टेंशनर सेटिंग करने के बाद इसे स्क्रू ड्राइवर वाले छोटा वाले स्क्रू ड्राइवर के लेकर के इसको हम लोग छोटा करके सेटिंग करते हैं। बट इसको आपको एडजस्टिंग मूड से साइड कर देना, ताकि ऑटो मूड में रख देना, ताकि और जैसे टाइमिंग चेन ढीला होते जाएगा ऑटोमेटिक टाइट होते जाएगा। अब चलिए बाइक को हम स्टार्ट कर लेते हैं इग्निशन ऑन करके। देखिए अब इंजन स्टार्ट कर दिया। पहले जो साउंड आ रहा था इंजन से काफ़ी ज़्यादा झरझर झरझर का, वो साउंड अब बिल्कुल भी रिमूव हो गया है। अगर थोड़ा सनसनाहट का साउंड आ रहा है तो यहाँ पे रबर नहीं लगा है, इसलिए सनसनाहट का साउंड आ रहा है। ये क्लच वगैरह का काम कंप्लीट हो गया, टेंशनर का काम कंप्लीट हो गया। अब चलिए थोड़ा हम थ्रोटल देते हैं, उसके बाद आपको इंजन का साउंड सुनाए, क्योंकि थ्रोटल देने के बाद काफ़ी झरझराहट का साउंड आ रहा था। देखिए को इंजन में ऐसा साउंड सुनाई दे तो तुरंत आप समझ जाइए कि बाइक का टेंशनर फेल हो गया। टेंशनर ही फेल होता है, उसके प्रॉब्लम से इंजन से ऐसा साउंड देखने को मिलता है। रियर केस होता है कि टाइपिट का बोल्ट ढीला हो जाएगा तो भी इंजन से ऐसा साउंड आएगा। बट टाइपिट का साउंड नहीं था, इस बाइक में साउंड था, वो टेंशनर खराब होने के प्रॉब्लम से इंजन से साउंड आ गया था। इसी तरह से और भी लेटेस्ट इंटरेस्टिंग वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। वीडियो को अपने दोस्त फ्रेंड्स लोग के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चलिए फटाफट से इसका जो भी हम पार्ट फाइबर यहाँ जो भी फाइबर को हम ओपन किए थे सभी फाइबर को फटाफट से सेटिंग कर लेते हैं। तब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर से हम आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच, वेलकम।